पता नहीं है होमवर्क नाम का वीडियो बनाए तो बनाए किसने, उनको बिल्कुल ही मन नहीं लगता है। आपको लगता है तो बताना। ये देखो अभी ये राइटिंग पहचान तो था कुछ राइटिंग है हमारी, और बताना कैसा है राइटिंग। और बार में कुछ चेंजेस दिख रहे हैं तो अभी थोड़ी तबीयत खराब हो रही है मेरी, है ना। और हमको पढ़ाई में बिल्कुल नहीं मन लगता, पता नहीं किससे बनाएंगे पढ़ाई। ये पढ़ाई, हाँ वो पढ़ाई। अब मेरे को पढ़ने का बिल्कुल नहीं मन कर रहा। अब कुछ क्राफ्ट आइडिया करना है और मेरे पास बस है तो पता है क्या क्या, एक ये जर्मनी का स्केल। वैसे मैं गया नहीं हूँ जर्मनी, ठीक है। जो लोग समझ आए मैं जर्मनी घूम के आया हूँ अकेले अकेले नहीं, मैं कभी गया ही नहीं जर्मनी मेरे को, क्योंकि जर्मन आती नहीं है। हाँ, और हमको ये स्केल और इन दोनों से एक क्राफ्ट बनाना पड़ेगा। और आपको दिख रहा है तो आप हाँ बोलो, हाँ हाँ बोलो, हाँ हाँ मैंने वहाँ से रिपीट कर दिया। चल अब बनाते हैं। पहले तो एक ये जर्मनी का स्केल लो, फिर एक 2 रेड पेंसिल चाहिए आपको, मैंने गलती से एक बोल दिया था। और ऐसे ये जो होता है ना, ऐसे इधर घुसका के इधर लगा दो, फिर ये लेकर आप लोग स्विंग करके इधर थोड़े दूरी पे लगा दो ऐसे करके। फिर ये लो पेन का एक ढक्कन, और फिर पेन कैसे होता है, ऐसे ऐसे ऐसे, हाँ ऐसे लो। फिर एक और पेन का ढक्कन लो ब्लू वाला, आप कोई सा भी ले सकते हो। हाँ कोई सा भी ले सकते हो, जैसे मैंने ब्लू पेन लिया है वैसा सेम सेम नहीं बनाना है, ठीक है। अलग अलग बनाओ। रेड पेन तो रेड पेन का ढक्कन से बनाओ, और ढक्कन भी रेड होना चाहिए, ठीक है ना। और अभी ये थोड़ा टेढ़ा हो रहा है। लो हमारा वाटर जेट तैयार है। यहाँ मोदी के घर से हमारे घर। अब लो, आपके पास अगर छोटा वाला हो स्केल तो फिर एक ही लेड पेंसिल से काम चल जाएगा, ठीक है। और 2 पेन के ढक्कन से, जिनको लग रहा है बस एक ही पेन के ढक्कन से हो जाएगा ना, ऐसा उड़ते हुए आएगा और तुम्हारे मुंह पे ही क्रैश होएगा सीधा। इसे 2 लगाए ना, वो फटके छुई तुम्हारे ऐसे आएगा और तुम्हारे मुंह पे। हाँ